36,000 फीट की ऊंचाई पर भी हमने स्टारबक्स की कॉफी। कहानी तो हमारी देहरादून में शुरू हो जाती है, जहां मैं अपने घर मुंबई आ रहा होता हूं। लेकिन जो यहाँ पर स्पेशल चीज होने वाली है वो जो हमारा फ्लाइट टिकट था वो बिजनेस क्लास का था, जिसकी वजह से मुझे कहीं पर भी लाइन वगैरह लगाना नहीं पड़ता। फर्स्ट प्रायोरिटी में ही फ्लाइट में एंट्री मिल जाती है। अब अपनी सीट पर बैठती है, यहाँ पर हमें वेलकम ड्रिंक दिया जाता है एंड वेलकम ड्रिंक पीते पीते अचानक से हमारे वीडियो में एक सेलिब्रिटी कैप्चर हो जाते हैं, जो कि उस समय हम लोग को बिल्कुल भी पता नहीं होता है। इनको आप सभी ने काफी सारे ओल्ड फेमस मूवीज में तो देखा ही होगा। उसके बाद यहाँ पर हमें मेनू कार्ड दिया जाता है, जिसमें से मैंने नॉनवेज मंगा लिया। बट ऑर्डर देने के बाद मुझे समझ में नहीं आ रहा था यार कहाँ पर रख करके खाएंगे, सामने तो कोई ट्रे वगैरह है नहीं। बट यहाँ ढूंढने के बाद मुझे